हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल बीके मिस्त्री। तो दोस्तों आज पंचर लगाएंगे, दिखाएंगे अंदर वाला कैसे पंचर लगाया जाता है। तो पूरा वीडियो देखें। तो बहुत पुराना पंचर है, तो इसको निकाला जा रहा है। तो लीक हो रहा था, काफ़ी बड़ा सुराख हो गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मशीन से घिसाई हो रही है। तो ये अंदर से पंचर लगेगा। तो अगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, और लाइक ज़रूर कर देना। तो यहाँ पे फिलेशन लगा लिया जाएगा। तो कुछ सोल्यूशन देख सकते हैं, ओमनी का सोल्यूशन है। तो अच्छी तरह से लग गया सोल्यूशन, और सुखा लिया जाएगा सोल्यूशन को। जितना बढ़िया सोल्यूशन सुखाएगा उतना बढ़िया पंचर लगेगा और लीक नहीं होगा। तो आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। वीडियो पूरा देखें दोस्तों। ये देख सकते हैं पंचर है, मशरूम पंचर। तो पन्नी इसका निकाल लिया गया है। पन्नी निकाल के चिपका रहे हैं साइडों से। तो उसके पन्नी निकाल लिया जाएगा जब लगाएंगे। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार पंचर लगाया जाता है। उसके बाद बनाएंगे। तो अंदर से पंचर इसी तरह लगाया जाता है। तो पन्नी को निकाल लेंगे अब। तो इधर से खींच लेंगे बाहर को, बंद कर देंगे। तो देख सकते हैं खींच लिया हूँ, पूरा खींच लेंगे और अंदर से बढ़िया से लोलर से घिसाई कर दूँगा। तो हमारे यहाँ लोलर बोलते हैं, आप लोग क्या दोस्तों बोलते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों कितना भी गर्मी लगेगा टायर को, तो ये पंचर लीक नहीं करेगा। गर्मी में ज़्यादा चांस होता है लीक होने का। नॉर्मल जो पंचर लगते हैं, वो मशरूम पंचर लगता है, वो लीक नहीं होता है। गर्मी में भी चलता रहता है, बेस्ट होता है। तो आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। तो तुम्हारी भी ले लूँ। सब्सक्राइब चैनल कर लेना और लाइक का कमेंट जरूर करना दोस्तों। वीडियो पूरा। तो ये टायर देख सकते हैं फिट हो गया है। जो पानी डालू, पानी हाँ हाँ वीडियो चालू है। सर बना